और ऐसे लोग जिनको खांसी जुकाम जो है वो बार बार थोड़े थोड़े समय के अंतराल पे जल्दी जल्दी होता है, उनमें हम काली मिर्च के साथ में तुलसी के पत्ते, गिलोय और अदरक को मिला के यदि हम उसका काढ़ा बनाकर प्रयोग करें तो इन सभी समस्याओं के लिए वो बहुत फायदेमंद होता है। काढ़ा बनाने के लिए 1 से 2 काली मिर्च हमें लेनी है, 3 से 4 पत्ते तुलसी के लेने हैं और 5 से 10 ग्राम की मात्रा में ताजी गिलोय हमें लेनी है और लगभग 1 चम्मच पिसी हुई यानी लगभग 5 ग्राम पिसी हुई अदरक जो है वो हमें लेनी है। इन सभी चीजों को कूट के मिश्रण बना के और लगभग 2 गिलास पानी में डाल के हम इनको उबालेंगे और जब वो उबल के 2 गिलास का आधा गिलास रह जाए यानी 1/4 लगभग शेष रहेगा तो उसे छानकर हम प्रयोग कर सकते हैं।